हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ मज़े में होंगे। दोस्तों हमारे पास एक गाड़ी है, ये स्कोडा रैपिड। उसमें सस्पेंशन का नॉइज़ आ रहा है, बहुत भयानक सा आवाज़ आ रहा है आगे फ्रंट साइड से, कर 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 से बहुत सा आवाज़ आ रहा है। तो गाड़ी को चलाते हैं, देखते हैं गाड़ी में आवाज़ कैसा। पहले मैं आपको दिखाता हूँ, उसके बाद इसमें क्या हुआ है वो देखिए और डायग्नोस करिए और ट्राई करिए इसको फिक्स करने का। ठीक है, वीडियो के साथ पूरा बने रही है ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। आधी अधूरी जानकारी अच्छी नहीं होती। ठीक है, मिलते हैं इंट्रो के बाद में। ये है आवाज़ दोस्तों। अभी इसको डायग्नोस करते हैं और देखते हैं गाड़ी में प्रॉब्लम क्या है। ठीक है, चलिए चलते हैं गैरेज पे और देखते हैं गाड़ी में क्या प्रॉब्लम है। ये है भाई बुश, ये है इसकी हालत। कट्टा तो है ये, अच्छा कट के ऊपर बॉडी में टच हो रहा है। दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हैं, ये बुश हमने रिप्लेस कर दिया है। ये बुश रिप्लेस होता है लेथ मशीन पे। वैसे तो मैं इसका वीडियो बनाने वाला था लेकिन मौका नहीं मिल पाया वीडियो बनाने का, लेकिन ये प्रेस मशीन पे प्रेस होता है। ठीक है, हालांकि ये बुश डालना ज़्यादा बेटर चॉइस नहीं होती है। ज़्यादातर बेटर ये होता है कि लोअर आर्म असेंबली पूरा रिप्लेस कर दिया जाए, लेकिन क्योंकि कस्टमर का बजट कम था और वो खर्चा नहीं करना चाहते थे, इसलिए हमने सोचा कि इसका खाली बुश ही रिप्लेस कर देते हैं। ठीक है, तो अभी इसका बुश रिप्लेस कर दिया है और अभी फिटिंग करते हैं लोअर आर्म को और फिर चला के देखते हैं प्रॉब्लम सॉल्व होता है या नहीं होता है। दोस्तों अभी हमने इसको लोअर आर्म फिटिंग कर लिया है। अभी देखते हैं आवाज़ आ रहा है क्या। फिटिंग करते करते रात हो गई। अब देख सकते हैं आवाज़ तो नहीं आ रहा है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो में दी हुई जानकारी अच्छी लगी होगी, और जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। Yeah, you know his name, he's the automotive king. He's got that swag, that